ये क्या स्कूल जाने के लिए देसी जुगाड़? दोस्तों, इट इज रेनिंग हेवली टुडे। आज बहुत तेज बारिश हो रही है। ऐसे मौसम में स्कूल जाना भी एक चैलेंज है। तो चलिए मिलाते हैं हमारे हॉस्टल के बच्चों से। ये है रोहित, हमारे हॉस्टल का सबसे गोरा लड़का, इतना गोरा कि लड़कियां भी शर्मा जाए। और ये है चाकू, स्कूल जाने के लिए रेडी है। दोस्तों, बारिश का मौसम बहुत ही ब्यूटीफुल होता है। चारों ओर हरियाली दिखाई देती है। लुक एट दिस। भारी बारिश की वजह से हमारा तालाब पूरी तरह भर चुका है। आप भी बारिश का मजा लीजिए, लेकिन स्टे सेफ रहिए, बिजली से दूर रहे और अपना ध्यान रखें। मिलते हैं ब्रेक के बाद। थैंक यू।